आज भीम को बहुत जोर से हिचकी आ रही होती है और वो हिचकी आने से बहुत तेज उछल रहा होता है और भीम बंदर को पकड़ने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन भीम को नहीं पकड़ पाता है। भीम को बहुत जोर से हिचकी चल रही होती है, जिससे वो उछल उछल कर जंगल की ओर जाने लगता है। फिर वो बंदर उसे बहुत ही कोशिश करने के बाद पकड़ ही लेता है। फिर वो बंदर भीम को पकड़कर उसका मुंह खोलकर उसके अंदर देखने लगता है कि भीम को हिचकी क्यों आ रही है। फिर बंदर को सोचने लगता है। फिर बंदर को एक आइडिया आता है और वो बंदर पास की नदी से एक नारियल के कटोरे में पानी भर के लाता है और वो बंदर अपने हाथों से वो पानी भीम को पिला देता है, जिसके बाद भीम की हिचकी बंद हो जाती है।